Hello everyone, myself Architect Supriya with my colleague Mr. Madhur from Mahiraj Architects, and this is the second lecture of this lecture series, Auditorium Design and its Planning Process. And last time we'll discuss about the components of auditorium and the process of design of auditorium. Under that, I explain you all how to design an auditorium up to 500 persons capacity. In today's lecture, I'll explain you all the auditorium design process more than 500 persons occupancy. Okay? Under this, you will learn how to design a large occupancy auditorium and what are the functional areas and spaces are important to design an auditorium. Okay? Or you can say, what are the important spaces, functional spaces, which you required in when we design an auditorium. So let's start. Last time I ended over here. I hope you will remember how to design an auditorium up to 500 occupancy. Now for the larger one, in this you will have to do the same process, like draw three lines at the same distance. And at the middle of those lines, you will have to draw a 30 degree angle, 60 degree angle, and 110 degree angle. But one important thing under this, you have to know that in previous lecture, I told you that you will have to take a intersection point of 110 degree angle projection line and 30 degree angle projection line. But here now, you will have to take the intersection points of 110 degree angle and 60 degree angles projection line. यानी ये दोनों projection lines 110 degree की और 60 degree angle की projection line एक दूसरे को जहाँ cut करेंगी, हमें इनके intersection points को लेना है और एक line draw करेंगे. This line will be your proscenium width. I hope this is clear. This time I am getting this proscenium width is 19 meter. Okay? And same thing. Now, when you will get this proscenium width, you know what we'll do the next. We'll take a point O at a distance of 2P. Again, 2P, I told you that this is your P line. And 2P distance ka matlab ho gaya, is line ka, jo bhi a distance aayi hai, iska double. It means, in this is 38 मीटर्स के बाद हमें एक ओ पॉइंट लेना है और उससे 30 डिग्री का एंगल बनाना है. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. व्हेन वी विल मेक अ 30 डिग्री एंगल, यू विल सी दिस काइंड ऑफ अ शेप. और ये वही ए बी सी लाइन है. आई होप दिस इज विजिबल. यू कैन सी ये वही तीन सेम लाइंस हैं जो हमने पहले ड्रॉ करी हुई थी. अब जब when you draw this angle, 30 degree angle, you will get this projections. And here you can see that this is a larger one. It means if A is your last row, then you have to extend this line up to this point and here up to this point. Okay? जब हमने उसको मिलाया, merge किया, तो हमें क्या मिला? I am getting this kind of a shape. क्लियर है. और ये जो शेप हमें मिल रही है, इसका जो एरिया निकल के आ रहा है, दिस हाउस, द एरिया ऑफ दिस हाउस इज 900 मीटर्स, इज मीटर स्क्वायर. इट मींस दिस इज गुड फॉर अप दिस, और दिस विल कैरी अप टू 1000 पर्संस एट अ टाइम, अप टू, बिकॉज सम अदर स्पेसेस आर आल्सो देयर, इसलिए मैंने इसमें अप टू 1000 लिखा है. बिकॉज समटाइम्स विल टेक 0.6 मीटर स्क्वायर पर पर्सन, विच इज विल हैव टू अवॉइड टू टेक 0.6 बिकॉज इट्स टू डिफिकल्ट टू ड्रॉ डिजाइन इन दैट, एंड दैट इज नॉट कम्फर्टेबल ऑल्सो. तो हम 0.9 ही लेके चलते हैं. मैंने पहले भी बताया है 0.9 मीटर स्क्वायर पर पर्सन हम लेके चलते हैं. बट सम आइल्स वर देयर, सो इसीलिए मैंने लिखा है इसमें अप टू 1000 पर्सन्स. ओके, नाउ एक तरीका तो ये हुआ कि हमने 110 डिग्री और 60 डिग्री की प्रोजेक्शन लाइन के इंटरसेक्शन पॉइंट्स को मिला दिया, पॉइंट को मिलाया, एक हमें प्रोसीनियम की विथ मिल गई.
अदर थिंग इज व्हेन वी चेंज द डिस्टेंस बिटवीन बी एंड सी, इट मींस कि मिडिल रो और फर्स्ट रो के बीच का डिस्टेंस जब हम कम करते हैं या ज्यादा करते हैं, इट मींस कि चेंज करते हैं, देन अगेन यू कैन फाइंड दैट द विथ ऑफ प्रोसीनियम विल बी चेंज. हाउ? सी, प्रीवियसली आई हैव दिस 110 डिग्री हियर एंड देन आई शिफ्टेड इट 2 meters एट द बैक ऑफ दिस पॉइंट, इसको पीछे की तरफ 2 meters शिफ्ट कर दिया. ओके, प्रीवियसली द डिस्टेंस बिटवीन दिस इज 10 meters, नाउ इट इज 8 meters. आई कैन शो यू, नॉट ओके, दिस इज नॉट हियर, वेयर इज दैट, या 10 meters पे हमने लिया था लास्ट टाइम, हमने आपको ये चीज बताई भी थी. यहां हमने क्या किया है, इसमें डिस्टेंस हमने चेंज की है, जो 10 मीटर की डिस्टेंस थी अब वो 8 मीटर की है, एंड देन यू कैन सी यू विल गेट दीज प्रोजेक्शन साइन आर कटिंग हियर एंड हियर एंड दिस इज 15 मीटर्स. अभी जो 19 मीटर था वो 15 मीटर है. नेक्स्ट, अब मैंने क्या किया, नाउ आई शिफ्टेड दैट एट द फ्रंट साइड, इसका मतलब मैंने इसको थोड़ा आगे की तरफ शिफ्ट कर दिया, 2 meters मैंने इसको इसकी पोजीशन से आगे शिफ्ट किया, एंड देन अब जो डिस्टेंस है मिडिल रो और फर्स्ट रो के बीच की, दैट इज 12 meters. नाउ यू कैन सी दैट द विथ ऑफ द प्रोसीनियम इज 23 meters, बट एज आई टोल्ड यू ऑल दैट दिस मच बिग प्रोसीनियम इज नॉट क्लियरली विजिबल बाय द the viewers who were sitting over here. Why? Because इसका जो viewing angle है वो यहीं तक सीमित हो रहा है, कट रहा है. मैंने आपको last time भी explain किया था. लेकिन ऐसा नहीं है कि हम बड़े auditoriums design नहीं करते, नहीं बना सकते. इस तरीके के जब हम auditoriums वगैरह बनाते हैं then we'll provide a screen. Okay? कि अगर किसी को कोई दिक्कत हो रही है तो वो screens में उसको स्क्रीन के थ्रू भी उसको देख सकता है, अगर मैं इसकी डिस्टेंस भी बढ़ा रही हूँ. नेक्स्ट द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, नाउ थर्ड वे ऑफ इंक्रीजिंग द साइज ऑफ अ ऑडिटोरियम. अब हाँ, मैं एक चीज कहना भूल गई, इसमें फर्स्ट टाइप वन कि हाउ वी इंक्रीज अ साइज ऑफ ऑडिटोरियम, एंड दिस इज द सेकेंड वे टू इंक्रीज द साइज ऑफ ऑडिटोरियम, कि जब हम उसकी फर्स्ट जब हम मिडिल रो और फर्स्ट रो के बीच के डिस्टेंस को चेंज करते हैं, एंड दिस इज अ थर्ड प्रोसेस, थर्ड प्रोसेस एंड इम्पॉर्टेंट थिंग. समटाइम्स माई स्टूडेंट्स वर ऑल्सो आस्क्ड मी कि इतने बड़े ऑडिटोरियम्स कैसे बनते हैं, हाउ दे डिजाइन दिस ऑडिटोरियम. सी द बेसिक फंडामेंटल ऑफ डिजाइनिंग एन ऑडिटोरियम इज सेम, बट सम टेक्निकल थिंग्स विल बी देयर, लाइक विल प्ले विद द एंगल्स व्हेन वी डिजाइन अ लार्जर ऑडिटोरियम. आपको यहाँ पे एक ये इमेज दिख रही होगी कैट फाइल में, ये मैंने ये कुछ रॉ इमेज दिख रही होगी, दिस इज अ सेम लाइन ए बी सी, वो सेम चल रहा है. प्रोसेस इज ऑल्सो सेम, जो भी हमने विथ लेने का प्रोसेस होता है, लाइक 30 degree angle, 60 degree angle एंड 110 degree angle. ओके, डूइंग दिस आई एम गेटिंग दिस लाइन, ऑलरेडी एक्सप्लेन यू कि हाउ टू गेट अ प्रोसीनियम विथ. ये प्रोसीनियम विथ मुझे मिली 19 meters. यहाँ इम्पोर्टेंट क्या है, पहले हम डिस्टेंस ले रहे थे 2p की, ये मैंने इसीलिए लाइट करके रखा हुआ है, 2p के डिस्टेंस पर हम 30 का एंगल बना रहे थे. जब हम लार्जर ऑक्यूपेंसी या लार्जर ऑडिटोरियम वगैरह बनाते हैं, या आप देखते होंगे कि कई जगह कॉन्सर्ट्स वगैरह होते हैं कि विजिबल होती हैं चीज़ें, उस टाइम पे हम विल ऑलवेज प्ले बिटवीन 30 degree and 45 degree. जस्ट क्लियर दिस थिंग इन योर माइंड. अब हमें क्या करना होगा, वेन विल गेट दिस प्रोसीनियम लाइन, प्रोसीनियम विथ, इमीडिएटली आई हैव टू टेक द सेंटर ऑफ दिस लाइन,
and draw a line. This is your center line. Like in previous lecture, I already explained ki what is the center line of a stage. So I'll draw a center line. Tick. And after the distance of P, this is a P line. और अभी सेम पी डिस्टेंस पे मींस कि जितना ये विथ हमें मिल रही है यानी कि 19 मीटर हमें विथ मिल रही है और सेम डिस्टेंस पे यानी कि 19 मीटर के बाद आई हैव टू टेक अ पॉइंट ओ. समझ में आई बात? मैंने प्रोसीनियम की विथ ले ली, प्रोसीनियम विथ की सेंटर से एक लाइन ड्रॉ कर ली. ओके, क्लियर है? इस लाइन को जब हमने ड्रॉ किया तो ये लाइन कितनी बड़ी ड्रॉ होगी, किधर ड्रॉ होगी, हमें स्टेज की तरफ ही लेनी है. मतलब आप पूरी खींच सकते हो, बट स्टेज, दिस इज अ सेंटर लाइन ऑफ स्टेज. ठीक, अब ये कितनी ली जाएगी, ये उतनी ही ली जाएगी जितनी की आपकी प्रोसीनियम की विथ है. और इस पॉइंट ओ से और इस सेंटर लाइन के को बेस मानते हुए आई विल ड्रॉ अ 45 डिग्री एंगल. क्लियर? पॉइंट ओ से हमें 45 डिग्री का एंगल बनाना है तुम इस लाइन को बेस मानते हुए, सेंटर लाइन को बेस मानते हुए. क्लियर? और सेम थिंग हमको अपोजिट डायरेक्शन में बनानी है. ठीक, 45 डिग्री के एंगल पे. नाउ यू कैन सी दिस काइंड ऑफ थिंग यू विल गेट. आपकी प्रोसीनियम लाइन तो बस इतनी ही है, बट आपको जो हाउस के लिए व्यूइंग एंगल मिल रहा है वो इतना एक्सटेंडेड, जितना भी बड़ा आपको बनाना हो, मीन्स ये आपको मिल रहा है. जितने भी बड़े में बना तो हम कितना दे सकते हैं, बट मैंने पहले भी बोला है कि 24 मीटर पे हमें लोगों के एक्सप्रेशन और उनके हाव भाव नज़र आते हैं. दैट इज़ द वेरी गुड डिस्टेंस टू टेक 24 मीटर. सो बट हियर बिकॉज वी आर डिजाइनिंग अ लार्जर वन, तो आप देख सकते हैं दैट द प्रोसीनियम विथ इज दिस मच, बट this projection line at the 45 degree, this is this much. So ab isme how will do, here you can see the proscenium width is this much. It means there is no line, either I have to extend this. Main isko extend bhi kar sakti hu is tarike se, but that will be wrong because that again generate an angle. So what we'll have to do, we'll draw a line, jisko kehte hai na ki we'll draw a line from this is a d point. Pehle bhi bataya hua hai ki jo line milti hai d point hai, d point se o point tak we'll draw a line. Clear? This must be making some angle, and then we'll take this as a radius of a circle. Means कि हमें O point से एक circle बनाना है with the distance of OD. OD को radius मानते हुए हम एक circle draw करेंगे. And then you can see that जो आपका ये vacant area था, this is now, ये अब आप देख सकते हैं कि ये एक सर्कल के थ्रू इसने सर्कल, जब हम सर्कल बनाएंगे तो एरिया भी पार्ट ऑफ योर स्टेज हो जाएगा. अब इस सर्कल की क्या कहानी थी, आई थिंक यू विल रिमेंबर दिस, व्हाई वी मेड दिस सर्कल. दिस सर्कल इज बेसिकली मेक फॉर द एप्रन एरिया, आई ऑलरेडी एक्सप्लेन यू ऑल. सो इन दिस योर एप्रन एरिया, एप्रन इज दिस, दिस इज योर प्रोसीनियम विथ, बट योर एप्रन लाइन, एप्रन एरिया इज दिस. जो कर्वीलिनियर पार्ट होता है उसको हम एप्रन बोलते हैं. एज या प्रोसीनियम की एज जो होता है कि आगे एक्सटेंडेड पार्ट जो होता है, ये जो हमें एप्रन एरिया मिलता है, दिस विल बिकम आर स्टेज. आई होप दिस विल क्लियर. सी, दिख रहा है, दिस इज आर स्टेज एरिया नाउ, एंड आई शेडेड वाई. अब हम कैसा भी ऑडिटोरियम बना सकते हैं, किसी भी तरीके का बना सकते हैं. सो थ्रू दिस यू कैन सी कि ये कोई भी शेप की कैसे ली जाती है. तो आई विल टेक अ एनी, यू कैन टेक एनी काइंड ऑफ अ शेप फॉर योर ऑडिटोरियम. फैन शेप का ही पार्ट होता है और वो पूरा एरिया सर्कल वाला हमारा
रेंडर्ड पार्ट पूरा ही एरिया हमारा किसका हो जाता है, स्टेज का हो जाता है। आई होप दिस इज क्लियर। नाउ एज आई टोल्ड यू ऑल कि विल डिस्कस अंडर दिस द डिफरेंट स्पेसेस प्रीवियसली इन लास्ट लेक्चर आई एक्सप्लेन यू ऑल द कॉम्पोनेंट्स रिलेटेड विथ योर हाउस एरिया एंड योर स्टेज एरिया। टूडे आई हैव बिकॉज दिस इज इंपॉर्टेंट दैट्स व्हाई आई एम एक्सप्लेनिंग यू दिस थिंग एक्सप्लेनिंग यू और टेलिंग यू कि लाइक व्हेन यू आर डिजाइनिंग एन ऑडिटोरियम व्हाट एरियाज आर रिक्वायर्ड। फ्रंट फॉयर मेजर फंक्शन में आता है, इसके सब फंक्शन में क्या, फ्रंट फॉयर में क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं, योर रिसेप्शन एरिया, वेटिंग एरिया, वीआईपी लाउंज, वीआईपी रूम, प्रोजेक्टर रूम, पब्लिक एमिनिटीज। सी फॉर प्रोजेक्टर रूम यू आर फ्री, यू कैन डिजाइन दिस प्रोजेक्टर रूम आइदर इन फ्रंट फॉयर और योर साइड फॉयर एज पर योर एज पर द ओरिएंटेशन ऑफ योर बॉडी। सो इन दिस यू विल फ्री, ये फ्रंट फायर और साइड फायर के अंडर में हम कहीं पर भी इन चीज़ों को डाल सकते हैं। नेक्स्ट है हाउस एरिया। हाउस एरिया में हमारे गैंगवेज आ जाते हैं। गैंगवे एंड आइल बोथ द टर्म्स आर डिफरेंट बट द फंक्शन ऑफ बोथ द थिंग बोथ द टर्म्स आर सेम। ओके, आइल्स एंड गैंगवेज आर सेम थिंग। नेक्स्ट सीटिंग फैसिलिटीज एट्सेट्रा। स्टेज एरिया में साइड स्टेज, विंग्स, कंट्रोल रूम, कैटवॉक एंड सो मैनी अदर एरियाज विल बी देयर, ऑलरेडी एक्सप्लेन यू ऑल। एंड बैक स्टेज में आपका ग्रीन रूम, योर एमिनिटीज, वर्कशॉप एरिया, योर वेटिंग एरिया और सम अदर एरियाज आर ऑल्सो देयर। देन अदर फैसिलिटीज में क्या क्या चीज़ें आती हैं, इन अदर फैसिलिटीज योर कॉन्फ्रेंस हॉल, सेमिनार हॉल, योर फूड काउंटर्स, लॉकर्स एट्सेट्रा। And the area always as per standard. So just read the standards and see ki what how much area is required for how much person or for particular room. Here it's a tentative planning of an auditorium. Basically I'm focusing on backstage area in this. Stage area and backstage area. Why? Because I explained you all this thing ki how to design this area, but this is not just an auditorium because without knowing the backstage area you will not supposed to design a good auditorium. Okay, जब भाई कोई परफॉर्म करेगा परफॉर्मेंसेज होंगी, इट मीन्स कि उस परफॉर्मेंस के प्रैक्टिस के लिए, रिहर्सल के लिए, तैयार होने के लिए इक्विपमेंट्स जो यूज़ हो रहे हैं उनके स्टोरेज के लिए या योर फॉर द प्रॉप्स, द मेंटेनेंस ऑफ प्रॉप्स एंड सम अदर थिंग, फॉर दैट वी नीड अ बैक स्टेज एरिया। सो इन दिस यू कैन सी दिस इज, तो वॉट इज बैक स्टेज एरिया, फर्स्ट आई विल एक्सप्लेन यू। बैक स्टेज एरिया इज एन एरिया विच इज नॉट ओपन फॉर पब्लिक, नॉर्मल पब्लिक, कॉमन पब्लिक, जो आपके आपकी ऑडियंस है उसके लिए बैक स्टेज का एरिया नहीं होता है। ओके, योर इन योर बैक स्टेज एरिया आई ऑलरेडी एक्सप्लेन कि वर्कशॉप्स, ग्रीन रूम, स्टोर रूम्स विल बी देयर। योर द साइज ऑफ योर द साइज, सी ये जो मैं बता रही हूँ दिस इज नॉट अ दिस इज नॉट फॉर एवरी ऑडिटोरियम, दिस इज अ टेंटेटिव प्लानिंग। सो द साइज एंड एरिया ऑफ दिस बैक स्टेज विल बी चेंज और विल बी डिपेंड ऑन द एरिया ऑफ योर ऑडिटोरियम और एरिया ऑफ योर स्टेज, मीन्स कि कितने लोग परफॉर्म कर रहे हैं उसके हिसाब से ही हम बैक स्टेज का एरिया डिजाइन करते हैं। इट्स नॉट लाइक योर ऑडिटोरियम इज ओनली फॉर योर नॉट ऑडिटोरियम, योर स्टेज इज ओनली फॉर 20 पीपल एंड यू विल डिजाइन योर बैक स्टेज एरिया फॉर 100 पीपल, इट्स नॉट फॉर दैट। सो इन दिस यू कैन सी, मैं यहाँ से स्टार्ट करती हूँ। दिस इज योर स्टेज एरिया, कर्टन ऑलरेडी एक्सप्लेन, दीज आर द विंग्स एंड हियर यू हैव दिस, what we call this thing,
वी कॉल दिस एरिया एज अ लोडिंग बे और क्रॉसओवर. ओके, क्रॉसओवर, क्रॉसओवर लोडिंग बे, एवरीथिंग इज एक्सप्लेन यू ऑल एंड लास्ट लेक्चर. सो अब दिस यू कैन से दैट लोडिंग बे और अ क्रॉसओवर, कि जिसको कि सिर्फ टेक्नीशियंस, परफॉर्मर्स और सम ऑफिस पीपल कैन यूज. ओके, यहाँ से परफॉर्मर परफॉर्म करके थ्रू दिस वे वो अपना निकलता है बैक स्टेज के उसमें एंड अपने ग्रीन रूम में वापस चला जाता है अपने तैयार होने के लिए और उसके लिए. या अगर परफॉर्मेंस है इमीडिएटली तो वो परफॉर्म कर वहाँ पे वेट करता है. ओके ओके, दिस इज सॉरी फॉर दिस, दिस इज अ टचअप रूम, नॉट अ कारपेंट्री रूम फॉर दिस, सॉरी. सो वेटिंग एरिया, टचअप रूम, ग्रीन रूम, स्टोर, अगेन ग्रीन रूम, दिस इज ग्रीन रूम फॉर फीमेल्स, दिस इज अ ग्रीन रूम फॉर मेल्स एंड द वॉशरूम्स फॉर मेल एंड फीमेल. ये एक पूरी विंग बनती है. समटाइम्स वील प्रोवाइड वॉशरूम इन साइड द ग्रीन रूम, समटाइम एट इन अ एट द, ये एक पूरी लॉबी बनी हुई है विद अंदर विद दिस अंडर एट इन अ लॉबी और विद नियर बाय द ग्रीन रूम एरियाज. ग्रीन रूम एरिया में यू कैन प्रोवाइड वॉशरूम्स इन ग्रीन रूम एरिया, बट समटाइम्स वी अवॉइड टू प्रोवाइड वॉशरूम्स. रीजन इज द फॉर मेंटेनेंस एंड ऑल. सो नेक्स्ट इज सिक्योरिटी रैंप. वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच मैनी टाइम विल फॉरगेट दैट विल ऑलवेज हैव अ वर्कशॉप एरिया एट द बैक स्टेज. वाई वर्कशॉप एरिया इज रिक्वायर्ड? बैक वर्कशॉप एरिया इज रिक्वायर्ड बिकॉज वेन यू डिजाइन अ फुल एन ऑडिटोरियम विच कैरीज मोर देन 1000 पब्लिक दैट टाइम, इट मीन्स कि वो ऑडिटोरियम एक बड़ा ऑडिटोरियम है और वहाँ पर डिफरेंट टाइप की परफॉर्मेंसेज होंगी. डिफरेंट टाइप की परफॉर्मेंसेज होंगी तो विल यूज डिफरेंट प्रॉप्स और डिफरेंट प्रॉप्स भी हम यूज करेंगे. मे बी समटाइम्स वी यूज सम मैकेनिकल थिंग्स ऑल्सो, मैकेनिकल थिंग्स और यू कैन से सम दैट काइंड ऑफ अ प्रॉप विच नीड सम काइंड ऑफ अ मेंटेनेंस. ओके सॉरी फॉर सम मिस्टेक. सो इन दिस वॉट वी हैव इन दिस विल हैव, आई विल स्टार्ट विद हियर, मशीन रूम. रीजन क्या है मशीन रूम का? इफ यू वॉन्ट टू डू सम मेंटेनेंस और फिर से हमें कोई चीज़ टूट गई है उसको सही करना है दैट, या कोई प्रॉप टूट गया उसको ठीक करना है, फॉर दैट वी ऑल्सो हैव अ कारपेंट्री रूम. वो इधर चला गया है, इधर की तरफ आ गया, दैट विल बी कारपेंट्री रूम. और कंस्ट्रक्शन रूम एंड कारपेंट्री रूम एक साथ भी हो सकता है, अलग भी हो सकता है. मटीरियल रूम वी रिक्वायर्ड. लार्ज पेंटिंग एरिया, पेंटिंग रूम इज मस्ट. सम मे बी यू कैन नॉट प्रोवाइड मशीन रूम एंड कंस्ट्रक्शन रूम बट यू हैव टू प्रोवाइड पेंटिंग रूम. रीजन, सम प्रॉप्स नीड प्रॉपर मेंटेनेंस इन टर्म्स ऑफ पेंटिंग, फॉर दैट वी नीड दीज काइंड ऑफ पेंटिंग रूम्स. कई बार ऐसा होता है कि द वियरिंग इज ऑल्सो रिक्वायर्ड सम पेंटिंग एंड ऑल. सो दैट कि आप लाइक कोई हमारा ऐसा शो हो रहा है लाइक रामायण महाभारत काइंड ऑफ अ शो दस फॉर दैट, या कोई मैथोलॉजिकल काइंड ऑफ शो हो रहा है जिसमें हम बहुत ही टिपिकल काइंड ऑफ थिंग विल कैरी एंड ऑल्सो कैरी सम वज्र भाला लाइक सम काइंड ऑफ दैट थिंग. सो दैट टाइम वी नीड अ लार्ज पेंटिंग रूम टू पेंट दोज wearing suits and all, also for props. Okay, and the workshop area, this workshop is for this painting room, not for anything else. Sculpture room, like is some sculpture which you use over there, so this is a sculpture store, this is sculpture room, and paint store, paint room. So this is the important thing which you have to provide. And here the green room area, I hope this is clear to you कि किस तरीके से क्या क्या एरियाज हमारे बैक स्टेज में होते हैं. सिर्फ ग्रीन रूम नहीं होता है, वर्कशॉप एरिया भी इक्वली इम्पॉर्टेंट होता है.
Now, some technical rooms are also there to for your this stage area. Those sometimes we provide a room, or sometimes, as I already told you all, we will not provide a room. We'll provide a catwalk area and fix the things through that. But now, as technology is becoming advanced, so we'll have some technical rooms also. So in this, you can see these are some technical rooms, not for only for some to maintain the sound quality, to maintain the light and all. So these some technical rooms are also there. Some ab aaj ke time mein we'll use the graphics and all in at the back of the stage. So for that also we need some technical rooms. Okay, and yeah. Aisles, or you can say gangway. These are our aisles or gangway for the purpose of movement. And the thing which you have to remember, you cannot provide more than 16 seats between two aisles for the case of fire. Or if you want to provide more than 16 seats, so up to 20, you can provide 25 seats. एक साथ आप 25 सीट्स प्रोवाइड कर सकते हैं, बट यू नीड अ लार्जर ओपनिंग फॉर दैट एवरी आफ्टर एवरी टू टू थ्री रोज, दो से तीन रोज के बाद आपको एक बहुत लार्ज ओपनिंग प्रोवाइड करनी पड़ेगी. सो आइडियली विल नॉट टेक मोर देन 16, सो वी कैन प्रोवाइड 16 सीट्स, और उसको हम आइल्स वगैरह डिवाइड करते हैं. एंड इन दिस यू कैन सी द फायर एरिया, द पोर्च एरिया, स्टेयरकेस, साइड फायर, एंड अगेन स्टेयरकेस एंड साइड फायर एरिया. आई होप दिस इज हेल्पफुल फॉर यू ऑल. एंड इन द माई नेक्स्ट लेक्चर आई विल एक्सप्लेन यू ऑल अबाउट द सेक्शन ऑफ ऑडिटोरियम एंड सम डिटेल्स रिलेटेड विथ ऑडिटोरियम. दैट विल बी इन माई थर्ड लेक्चर. ओके, सो थैंक यू सो मच for giving your precious time. Thank you.